A very happy morning to all of you, my dear students and all the teachers who are with us today in this online home science class number 16. Those who are watching us live, sabhi ko mera suprabhat aur nav varsh ki hardik shubhkamnaen. Sabhi ke liye ye nav varsh nayi safaltaen aur ache swasthya se bharpoor ho. Dear students, न्यू ईयर हैप्पी न्यू ईयर में ये हमारी फर्स्ट क्लास है होम साइंस की इन दिस सेशन 2021 में. सभी होम साइंस स्टूडेंट्स को बता दें हम यूनिट नंबर 6 आज स्टार्ट कर रहे हैं जिसका चैप्टर है विकास संचार और पत्रकारिता डेवलपमेंट कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म. सो लेट्स स्टार्ट. कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, आप सबको पता है बच्चों, इम्यूनाइजेशन ड्राइव स्टार्ट हो चुका है और फर्स्ट डे ही भारत ने 2 लाख से अधिक टीके लगाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापित किया है. सो हमने बदला है अपना व्यवहार और किया है कोरोना पर वार. इसी व्यवहार को रखना है अभी कायम और लगभग 20 सेकेंड तक साबुन और पानी से धोना है हाथों को बार बार. मास्क को पहनना भी नहीं भूलना है जब भी निकले घर से बाहर. एंड कीप योर डिस्टेंस, फिजिकल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है. 2 मीटर की दूरी है बहुत जरूरी. एक और कैंपेन की बात करते हैं, रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ. यह एक कैंपेन जिसमें यूथ प्रदूषण के विरुद्ध, दिल्ली में प्रदूषण को कम करना है और बेटा जागरूक बनिए, जब भी रेड लाइट पर वाहन खड़ा हो उसका इग्निशन और इंजन ऑफ कर दें. प्रदूषण को कम करने में दिल्ली की मदद करें. ये सभी गाइडलाइंस जिनसे आप भली भांति परिचित हैं, केवल प्रश्न पूछने और पूछे गए प्रश्न का उत्तर देने के लिए ही चैट का प्रयोग करें और अपने विषय के सभी सहपाठियों को ऑनलाइन क्लासेस नियमित रूप से अटेंड करने के लिए कहें. एक नोटबुक और पेन भी अपने साथ रखना ना भूलें. और यहाँ हम आभार व्यक्त कर रहे हैं उन सभी रिसोर्सेस का जिनका हमने अपनी इस ऑनलाइन क्लास में प्रयोग किया है. एनसीईआरटी बुक्स, यूट्यूब वीडियोस, एनडीटीवी, वेलकम हाई न्यूज टीवी, वन वर्ड फाउंडेशन इंडिया और इमेजेस और फोटोग्राफ्स जो भी हमने इस प्रेजेंटेशन में यूज किए हैं उन सभी के कॉपीराइट एंड ट्रेडमार्क्स उन्हीं रिस्पेक्टिव आईपी ओनर्स को बिलोंग करते हैं. वी एक्नॉलेज देम एंड थैंक ऑल होल्डर्स फॉर देयर राइट्स. इफ एनी डिस्क्रिपेंसी और इनएडवर्टेंट एरर इज नोटेड इन द प्रेजेंटेशन, हियर इज अ डिस्क्लेमर दैट इट वुड बी रेक्टिफाइड अकॉर्डिंगली. सो it's time to meet our facilitators for today's session. I am Pratibha Goyal from Core Academic Unit, Directorate of Education, and meri co-facilitator hain aaj ke session mein Manju Sharma. Hello Manju. Hello Pratibha. A very good morning dear students and teachers. Welcome all and a happy new year. I am Manju Sharma, lecturer home science from SKV Rajouri Garden Extension. So let's meet our team home science DOE, Ritu Kher from SOE Madanpur Khadar, Shelly Gandhi from GGSSS Rani Bagh, Mamta Chaudhary from Gargi SKV Green Park Extension, Shilpi Goyal from SKV New Friends Colony, and Ruchi Singh from GGSSS Nathupura. Thank you so much, dear team. Thank you for all your cooperation. और अब हम आ गए हैं लेकर क्विज 15 के रिजल्ट्स. 8,498 students out of 19,794 students have scored perfect 10. Many, many congratulations, dear students. Big round of applause for all of you. Good job done. And here are the first 10 perfect scorers for today. Quiz 15K, first 10 perfect scorers. Vishakha Singh from SKV Harinagar Ashram,
Lakshmi Besht from SKV Rajori Garden Extension, Namra Khatun from GSV Lances Road, Khushbu from GGSS Stadium Najafgarh, Kashish Lutra from SKV Rajori Garden Extension, Jaswinder Kaur from GSKV G Block Vikas Puri, Seema from SKV Q Block Mangolpuri, Mehak Sajid from SKV Eidgah Road, Vishakha from GGSS Stadium Najafgarh, and Adiba from SKV Eidgah Road. So our shining stars of home science, many, many congratulations. And here are some awesome words about communication and journalism. Communication must be hot, which means it should be honest, open, and two-way. These words are by Dan Oswald. Communication is a skill that you can learn. It's like riding a bicycle or typing. If you're willing to work it, you can rapidly improve the quality of every part of your life. This quote is by Brian Tracy. यदि आप संचार सीखना चाहते हैं, स्किल है ये, एक कौशल है, जैसे आप बाइसिकल चलाना सीखते हैं या टाइपिंग सीखते हैं या और कोई भी अन्य कौशल, इफ यू आर विलिंग टू वर्क एट इट, आप अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को बहुत इंप्रूव कर पाएंगे. और मयूरी द्विवेदी के कुछ इन दो लाइनों के द्वारा पत्रकारिता को बताता है. पत्रकार देश की तस्वीर बनाता, कलम से भ्रष्टाचार मिटाता, घर बैठे सब कुछ बतलाता, ये ही चौथा स्तंभ कहलाता. एंड सो वी बिगिन आवर टॉपिक विद अधिगम उद्देश्य. लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं आज के चैप्टर के, सामाजिक परिवर्तन तथा विकास के लिए विकास संचार तथा पत्रकारिता के महत्व को आप समझ पाएंगे. संचार तथा पत्रकारिता में जीविका के लिए आवश्यक कौशलों की भी पहचान कर सकेंगे. इस विषय के कार्यक्षेत्र तथा जीविका के उपलब्ध विकल्पों को भी आप समझ पाएंगे. तो इसके साथ हम सबसे पहले समझते हैं कि डेवलपमेंट कम्युनिकेशन और जर्नलिज्म, विकास संचार और पत्रकारिता का महत्व क्या है. ये हमें उपलब्ध प्रौद्योगिकियों के बारे में जानकारी देता है और उनका उपयोग समाज की उन्नति करने के लिए और व्यक्तियों को संगठित करने के लिए भी करता है. छात्रों को विकास की प्रक्रिया के लिए संवेदनशील बनाता है और उन्हें समान, न्यायसंगत तथा निष्पक्ष समाज से संबंधित मुद्दों के बारे में लिखने या बोलने के लिए प्रशिक्षित करता है. ये वर्तमान में हो रहे अच्छे व बुरे सभी घटनाक्रमों के बारे में हमें जागरूक करता है. साथ ही ये सरकारी संस्थाओं और गैर सरकारी संस्थाओं तथा व्यक्तियों को भी आपस में जोड़ता है. इसका उद्देश्य विकास के मुद्दों पर छात्रों, वर्तमान तथा भावी पत्रकारों को या अभियान चलाने वालों को और मीडिया व्यवसायिकों का ज्ञान बढ़ाने और व्यवहारिक कौशलों को दृढ़ करना भी है. तो इतने महत्व के साथ आइए अब मंजू मैम से जानते हैं कि इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या हैं. थैंक यू प्रतिभा मैम. तो बच्चों शुरू करते हैं व्हाट इज डेवलपमेंट से, यानी विकास क्या है. विकास का अर्थ है अधिकांश व्यक्तियों के सामाजिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक जीवन में बगैर शोषण या हिंसा के स्थायी रूप से सकारात्मक परिवर्तन लाना. जैसे कि आप देख रहे हैं यूएन के भी 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं. अगर देश में विकास होगा तो निरक्षरता, बढ़ती जनसंख्या, कुपोषण, खराब स्वास्थ्य, प्रदूषण आदि की समस्याओं का सामना वह देश बहुत अच्छे से कर पाएगा. अगली परिभाषा है डेवलपमेंट जर्नलिज्म. विकास पत्रकारिता क्या होती है? विकास पत्रकारिता एक सोशल एक्टिविटी है, एक सामाजिक गतिविधि है तथा पत्रकार अनेक माध्यमों द्वारा समुदाय की भावनाओं को समुदाय तक पहुंचाता है.
विकास पत्रकारिता में ऐसे व्यक्तियों की सफलता के समाचार पर ध्यान केंद्रित किया जाता है जिन्होंने नई प्रौद्योगिकाएं अपनाई हैं, नई विधियों का परीक्षण किया है और समाज की सहायता की है। अब बात करते हैं व्हाट इज डेवलपमेंट कम्युनिकेशन, यानी हमारा चैप्टर विकास संचार क्या होता है। विकास संचार का अर्थ है संचार की क्षमता को सामाजिक विकास के लिए एक प्रमुख उत्प्रेरक की भांति उपयोग में लाना। ये सकारात्मक सामाजिक परिवर्तन लाने के उद्देश्य से प्रक्रियाओं, योजनाओं तथा संचार के सिद्धांतों को क्रमबद्ध तरीके से प्रयोग करने की विधि है। अब जानते हैं कि इस विकास संचार की मुख्य विशेषताएं कौन सी हैं। पहली, यह सामाजिक आर्थिक विकास तथा व्यक्तियों सामान्य जन समुदाय की सुख शांति की ओर उन्मुख है। सेकंड, इसका उद्देश्य समुदाय को सूचना देना तथा शिक्षित करना है। कम्युनिकेशन की वजह से ही तो घर बैठे हमें हर बात की जानकारी प्रदान होती है। तीसरा, अधिक प्रभाव के लिए ये उपयुक्त जन संचार साधनों तथा इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन यानी अंतर व्यक्तिक संचार चैनलों को आपस में जोड़ता है। एंड फोर्थ, ये श्रोताओं की विशेषताओं तथा उनके परिवेश पर भी आधारित होता है। अरे, ये किसका चित्र है, क्या आप पहचान पाए? ये है नोरा सी क्यूब्राल। नोरा सी क्यूब्राल को विकास संचार की माँ के रूप में माना जाता है, मदर ऑफ डेवलपमेंट कम्युनिकेशन। डेवलपमेंट कम्युनिकेशन यानी विकास संचार शब्द को सबसे पहले 1972 में इन्होंने ही प्रयोग किया था। अब क्यूब्राल के अनुसार विकास संचार की क्या परिभाषा है। यह कला तथा मानवीय संचार का वह विज्ञान है जिसका उपयोग किसी अभावग्रस्त समाज के विकास की गति को तीव्र करने के लिए योजनाबद्ध तरीके से किया जाता है, जिससे समानता तथा व्यक्ति की क्षमता को सुनिश्चित किया जा सके। आपके सामने पूरा वर्ल्ड का मैप है। अब ये क्यों? भारत में और भारत के अलावा दुनिया के कई देशों में विकास संचार की पहल हो रही है, जैसे बांग्लादेश, इंडोनेशिया, ब्राजील, पेरू। ऐसे कई देश हैं जो डेवलपमेंट कम्युनिकेशन में आगे बढ़ रहे हैं। मीन्स ऑफ डेवलपमेंट कम्युनिकेशन, विकास संचार के क्या कौन से साधन होते हैं? तो बच्चों, चार साधन मुख्य हैं। पहला, कैंपेन यानी अभियान। दूसरा, जर्नलिज्म पत्रकारिता। तीसरा, रेडियो टेलीविजन। और चौथा, प्रिंट मीडिया मुद्रण माध्यम। अब हम इन्हें एक एक करके विस्तार से जानेंगे। शुरुआत करते हैं कैंपेन क्या होता है, व्हाट इज अ कैंपेन। आपके सामने बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, मेक इन इंडिया, रेड रिबन एक्सप्रेस, पल्स पोलियो प्रोग्राम, जागो ग्राहक जागो, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इस तरह के कई अभियान हमारे देश में चल रहे हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि अभियान क्या है, व्हाट इज अ कैंपेन। अभियान का अर्थ है विभिन्न संचार विधियों तथा सामग्री जैसे बैठकें, भ्रमण, समाचार पत्रों के लेख, पत्रक, पूर्व निश्चित समय के लिए किसी विषय पर प्रदर्शनियों का मिला जुला उपयोग। ये एक संकेत्रित और भली भांति आयोजित क्रियाकलाप माना जाता है। कैंपेन के बहुत लाभ होते हैं। जब किसी भी एक टॉपिक पर अभियान छिड़ता है तो जनता को उसकी जानकारी तो प्राप्त होती है और एक विशेष संदेश भी मिल जाता है।
विभिन्न चैनलों द्वारा, जैसे नाटक, जैसे नुक्कड़ नाटक, कोई कहानी, कोई नृत्य का उपयोग आदि करके रुचिकर तरीके से इस संदेश को पहुंचाया जाता है और इसी वजह से ये व्यक्ति की स्मृति से जुड़ जाता है, व्यक्ति उसको याद रखता है और उसे करने के लिए प्रोत्साहित होता है। ये उपयुक्त कार्य व्यवहार अपनाने के लिए अनुकूल वातावरण उत्पन्न करता है। तो बात करते हैं एक कैंपेन की, RRE, रेड रिबन एक्सप्रेस। रेड रिबन एक्सप्रेस HIV/AIDS के बारे में जागरूकता उत्पन्न करने के लिए एक देशव्यापी अभियान था। एक रेलगाड़ी को बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया गया और इस विशेष रूप से डिजाइन की गई रेलगाड़ी एक वर्ष में 9000 किलोमीटर से अधिक चली। इसने 180 जिले हॉल्ट स्टेशन तय किए और 43,200 गांव में विभिन्न कार्यक्रम और क्रियाकलाप आयोजित किए। अब ये RRE की जर्नी शुरू कहां से हुई, ये भी तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हमारे देश का सबसे निचला हिस्सा कन्याकुमारी को चुना गया और कब स्टार्ट करें, तो क्योंकि ये HIV/AIDS के लिए एक कैंपेन था तो वर्ल्ड एड्स डे यानी विश्व एड्स दिवस जो 1 दिसंबर को होता है चुना गया। तो रेड रिबन एक्सप्रेस की यात्रा कन्याकुमारी से 1 दिसंबर 2007 को प्रारंभ हुई। जैसे मैंने आपसे कहा कि इस रेलगाड़ी को बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजाया गया, इसमें 7 डिब्बे थे, हर डिब्बे को एक डिफरेंट लुक दी गई और अंदर से इसमें HIV/AIDS से संबंधित कई शैक्षिक सामग्री रखी गई, टच स्क्रीन्स, 3D मॉडल्स, HIV/TB संक्रमण के संदर्भ में सेवाएं, LCD प्रोजेक्टर, लोक कार्यक्रम मंच के लोग, काउंसलिंग परामर्श देने के लिए केबिन और 2 केबिन डॉक्टर्स के लिए जो परामर्श और चिकित्सा की व्यवस्था कर रहे थे। रेड रिबन एक्सप्रेस ने परिक्रमा शैली को अपनाया, 180 स्टेशनों पर रुककर ये भारत के लगभग सभी राज्यों से होकर गुजरी। हर स्टेशन पर जब ये गाड़ी रुकती थी तो समूह के लोग विभिन्न ग्रुप्स में बट जाते थे, हर कलाकार का ग्रुप अलग अलग गांव में पहुंच जाता और वहां HIV/AIDS से रिलेटेड कई एक्टिविटीज के द्वारा जानकारी प्रदान करता, जैसे नुक्कड़ नाटक, कोई लोकगीत, कहानियां, ग्रुप काउंसलिंग इत्यादि। इस परियोजना को राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन यानी नाको, नेहरू युवा केंद्र संगठन और यूनिसेफ, UNAIDS आदि अंतरराष्ट्रीय एजेंसियों ने भारतीय रेलवे के साथ मिलकर कार्यान्वित किया। तो अब जानते हैं कि इस रेड रिबन एक्सप्रेस के उद्देश्य क्या थे। जैसे मैंने आपको शुरू में ही कहा, ये HIV/AIDS के बारे में जागरूकता प्रदान करने के लिए अभियान चलाया गया था। तो पहला उद्देश्य था प्राथमिक निवारण सेवाओं के बारे में सूचनाओं का प्रसार करना, एड्स बीमारी की समझ उत्पन्न करके इसे कलंक न मानकर इससे पीड़ित व्यक्तियों के प्रति भेदभाव कम करना और रोगों की रोकथाम, स्वास्थ्य प्रद आदतें, जीवन शैली के बारे में जानकारी प्रदान। तो आइए एक खूबसूरत वीडियो से इस रेड रिबन एक्सप्रेस की जर्नी को देखते हैं।
तो डियर स्टूडेंट्स, आप सबने देखा रेड रिबन एक्सप्रेस का कितना रंग बिरंगा रूप, और अंदर से भी आपने इसको देख पाए। अब हम आते हैं विकास संचार के दूसरे माध्यम, रेडियो और टेलीविजन पर। इस सबसे आप भली भांति परिचित हैं। रोज आप रेडियो और टीवी पर आप मनोरंजन के कार्यक्रम, गाने इत्यादि सुनते हैं। लेकिन यहाँ हम जानते हैं कि रेडियो और टेलीविजन किस प्रकार से विकास के प्रयोजन के लिए उपयोग किया जाता है। रेडियो और टेलीविजन सर्वाधिक लोकप्रिय, सबसे सस्ता और सुविधाजनक जनसंचार माध्यम है, जो विकास के प्रयोजन के लिए हम उन्हें उपयोग में लाते हैं। रेडियो प्रसारण पत्रकारिता मुद्रण माध्यम यानी कि प्रिंट मीडिया की अपेक्षा अधिक लाभदायी है। प्रिंट मीडिया से अर्थ हुआ समाचार पत्र, बुक्स, मैगजीन्स इत्यादि, क्योंकि हम इसका उपयोग अधिक से अधिक व्यक्तियों पर कर सकते हैं, और विशेष रूप से निम्न साक्षरता स्तर के लोगों के लिए भी हम रेडियो और टेलीविजन का प्रयोग आसानी से कर सकते हैं। अगर हम रेडियो की बात करें तो ये टेलीविजन की अपेक्षा अधिक लाभप्रद है, क्योंकि यह अपेक्षाकृत सस्ता है। रेडियो सर्वाधिक सुगम जन संचार का माध्यम कहलाता है। ये चल माध्यम भी है यानी कि मोबाइल है। आप इसे कहीं पर भी ले जाके इस पर सुन सकते हैं, अर्थात कार्य के समय या आराम के समय यह श्रोता के पास रह सकता है। अब रेडियो कार्यक्रम विकास के लिए किस प्रकार प्रयोग में लाए जा सकते हैं, आप यहाँ पर समाचार, साक्षात्कार, चर्चाएं, वृत्तचित्र यानी कि डॉक्यूमेंट्रीज, नाटक और प्रश्नोत्तरी के द्वारा आप विकास के उपयोग में हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। पब्लिक सर्विस अनाउंसमेंट, जन सेवा उद्घोषणा, ये क्या है? पब्लिक सर्विस अनाउंसमेंट की डियर स्टूडेंट्स शॉर्ट फॉर्म है पीएसए। पीएसए एक या ब्रीफ 10 to 60 seconds का एक मैसेज होता है, जो सामान्यतः तुकबंदी के रूप में कार्यक्रम के बीच में दिया जाता है। मूलतः ये जनता की भलाई के लिए किसी विचार या संदेश का विज्ञापन होता है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, तंबाकू की आदत देती है कैंसर को दावत, या यातायात के नियमों का पालन कीजिए, ए भाई जरा देख के चलो, यानी ड्राइव सेफ। और ऐसे अन्य विषय जैसे आप स्वच्छता अभियान की बात करते हैं, या आप शौचालय इत्यादि। रेडियो पर आप बहुत सारे धूम्रपान सबके लिए हानिकारक है, इस तरह के जो जिंगल्स हैं या कैची स्लोगन्स हैं, इन्हें हम जन सेवा उद्घोषणा कहते हैं। और ये अपने आकर्षक नारों और प्रसारण की पुनरावृत्ति के कारण बहुत प्रभावशाली होते हैं। अब हम बात करते हैं कम्युनिटी रेडियो, सामुदायिक रेडियो। ऑल इंडिया रेडियो द्वारा शुरू किया गया यह स्थानीय रेडियो स्टेशन का नया अन्योन्य क्रियात्मक संरूप है, यानी कि न्यू इंटरैक्टिव फॉर्मेट है। सबसे पहला कम्युनिटी रेडियो केंद्र अन्नामलाई विश्वविद्यालय चेन्नई का अन्ना एफएम के नाम से भारत में शुरू किया गया, जिसका प्रसारण 1 फरवरी 2004 से आरंभ हुआ। अब ये सामुदायिक रेडियो क्या है? अगर हम यूनेस्को की परिभाषा लें तो वो उसकी परिभाषा के अनुसार रेडियो समुदाय के द्वारा समुदाय के लिए और समुदाय के बारे में होता है, यानी कि समुदाय के लोगों के द्वारा ही संचालित किया जाता है। समुदाय रेडियो लाभ के लिए नहीं है, ये संदेश पहुंचाने के लिए है। ये समुदाय को गरीबी उन्मूलन, लैंगिक असमानता, स्वास्थ्य, स्वच्छता आदि को कम करने में सक्षम बनाता है, और सार्वजनिक भागीदारी को भी सुनिश्चित करता है। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, जानते हैं कम्युनिटी रेडियो इन इंडिया के विषय में। बताओ,
तो बच्चों, देखा आपने किस प्रकार कम्युनिटी रेडियो कार्य करता है। साल 2002 में अप्लाई कर सकते हैं। 2005 में अन्ना यूनिवर्सिटी पहला कैंपस रेडियो खुला। साल 2006 में फिर नई नीति आई जिसमें गैर सरकारी संगठन भी रेडियो खोल सकते हैं, और इसी क्रम में साल 2008 में आंध्र प्रदेश के पास्तापुर गांव में भारत का पहला गैर सरकारी संगठन द्वारा चलाए जाने वाला सामुदायिक रेडियो बना, संगम रेडियो। सामुदायिक रेडियो ये एक ऐसे पुल का काम करता है जो समाज के सभी वर्गों को जोड़ता है। हमने सरकारी रेडियो भी देखा, हमने निजी एफएम चैनल्स भी देखे। अलग अलग भाषा और परंपरा को बचाने के साथ सामुदायिक रेडियो विकास, शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी काम करता है। कृषि विज्ञान केंद्रों द्वारा खोले गए सामुदायिक रेडियो स्टेशन मौसम की जानकारी देने में सहायक सिद्ध हुए। तो डियर स्टूडेंट्स, थोड़ा नेटवर्क इशू था, बट आपने देखा किस प्रकार कम्युनिटी रेडियो कार्य करता है भारत में। ये व्यक्तियों को कार्यक्रमों में भाग लेने और अपने विचार व्यक्त करने तथा अपनी प्रतिभा प्रदर्शित करने का अवसर प्रदान करते हैं। इस प्रकार रेडियो व्यक्ति की आवाज बन जाता है और व्यक्तियों के विकास के लिए उत्प्रेरक का कार्य करता है तथा नव युवकों को विकास संचार तथा पत्रकारिता के क्षेत्र में, विकास संचार और पत्रकारिता डेवलपमेंट कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म कहलाता है बच्चों, इसकी शॉर्ट फॉर्म है DCJ, इसके क्षेत्र में जीविका को तैयार होने के लिए प्रोत्साहित करता है। तो चलिए अब आगे चलते हैं और कम्युनिटी रेडियो के कुछ और उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं रेडियो वनस्थली सामुदायिक रेडियो केंद्र, दिल्ली विश्वविद्यालय का भी सामुदायिक रेडियो केंद्र है जो 90.4 मेगाहर्ट्ज पर चलता है, और रूटीनो रेडियो, ये सेवा अकादमी द्वारा प्रबंधित सामुदायिक रेडियो है। इसके अलावा अभी आपने रेडियो संगम का भी उदाहरण देखा, और अब बात करते हैं टेलीविजन की। टेलीविजन से सभी आप भली भांति परिचित हैं। टेलीविजन आज अंतरराष्ट्रीय, राष्ट्रीय
और स्थानीय स्तरों के माध्यम से अनेक चैनलों द्वारा विविध कार्यक्रमों को प्रस्तुत करता है। इसमें से कुछ कार्यक्रमों में व्यक्तियों को वार्ता कार्यक्रमों, वास्तविक घटना कार्यक्रम जिसे आप रियलिटी शोज कहते हैं, तथा प्रतियोगिताओं आदि के रूप में भाग लेने का अवसर मिलता है। अब आगे बात करते हैं और टेलीविजन जानते हैं कब शुरू हुआ। दूरदर्शन के रूप में टेलीविजन 1959 में दिल्ली से सबसे पहले पश्चिमी जर्मनी द्वारा प्रस्तुत उपकरणों के साथ शुरू किया गया और तब से अब तक की जर्नी आप यहाँ पर चित्रों के अनुसार भी देख पा रहे हैं। आगे चलते हैं और बात करते हैं जी सेट 3 यानी एचयूसेट की। सितंबर 2004 में भारत ने अपना सबसे पहला शिक्षा उपग्रह एचयूसेट के नाम से प्रक्षेपित किया, जो शैक्षिक क्षेत्र की सेवा के लिए विशेष रूप से बनाया गया पहला भारतीय उपग्रह था। एचयूसेट का उपयोग भारत में अनोन्य क्रियात्मक उपग्रह आधारित दूरस्थ शिक्षा प्रणाली यानी कि इंटरैक्टिव सैटेलाइट बेस्ड डिस्टेंस एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया की मांग को पूरा करने के लिए किया गया। एजुसेट का चित्र आप यहां पर देख रहे हैं बच्चों। अब आगे चलते हैं। एजुसेट ने भारत में शिक्षा आभासी शिक्षा को लागू करने के लिए बहुत उपयोगी रहा। आज हम और आप बैठकर वर्चुअल क्लासरूम अटेंड कर रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर रहे हैं। दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ सैटेलाइट्स। कम लागत की शिक्षा को उपलब्ध कराया और इंटरैक्टिव है। इसमें टीवी प्रसारण, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, कंप्यूटर कॉन्फ्रेंसिंग और वेब आधारित निर्देश ऑडियो विजुअल माध्यम से हम पढ़ते हैं, सुनते हैं। ये एजुसेट के कारण ही संभव हुआ है। अब हम आगे चलते हैं और बात करते हैं प्रिंट मीडिया की। प्रिंट मीडिया यानी मुद्रण माध्यम, यानी समाचार पत्र, मैगजीन, पुस्तकें, पत्रक, ये सब मुद्रण माध्यम के उदाहरण हैं। अब आगे मुद्रण माध्यम क्या है। मुद्रण माध्यम में सतत शिक्षा का एक माध्यम है जो विकास को प्रभावित करता है। आप सभी जानते हैं प्रेस की शक्ति को नकारा नहीं जा सकता। अब जानते हैं हम कि प्रिंट मीडिया में जो जर्नलिस्ट होते हैं वो क्या करते हैं। मुद्रण माध्यम के पत्रकार विभिन्न घटनाओं के समाचारों को एकत्र करके उन्हें विभिन्न दैनिक समाचार पत्रों के संपादकों को भेज सकते हैं। उनको अपने कार्य दिवस में समाचार योग्य घटनाओं के कथामुख तैयार करने के लिए व्यक्तियों का साक्षात्कार करना, पत्रकार सम्मेलनों में भाग लेना और जिनसे उन्हें साक्षात्कार करना है उनसे टेलीफोन पर संपर्क करना, ईमेल भेजना इत्यादि कार्य करने होते हैं। अब हम बच्चों देखेंगे कि मुद्रण माध्यम का क्या प्रभाव है। ये हम एक केस स्टडी के द्वारा आपको बताएंगे। छतेरा ग्राम परियोजना जो 1969 में प्रारंभ हुई, इस परियोजना में ये उत्तर बेटा छतेरा गांव जो है वो दिल्ली के उत्तर पश्चिम हिस्से में एक छोटा सा गांव है। यहाँ पर हिंदुस्तान टाइम्स के रिपोर्टर्स ने छतेरा गांव के व्यक्तियों के जीवन का वर्णन करते हुए एक नियमित रूप से अपने अखबार में एक पाक्षिक कॉलम को छापना शुरू किया। इस पाक्षिक कॉलम का नाम था हमारा गांव छतेरा। यहाँ के जो रिपोर्टर्स थे उन्होंने बहुत ही उत्साह से गांव की स्थिति का जायजा लिया और बहुत ही संवेदनशीलता से गांव के बारे में विस्तृत कहानियों को छापना शुरू किया, जिसमें बिजली की समस्या, पानी की समस्या इत्यादि थी। इसके बाद आगे चलते हैं। इसका प्रभाव बच्चों ये हुआ कि विकास प्रतियोगिता प्रयोग हमारा गांव छतेरा, यहाँ पर चौपाल शुरू की गई, पुल और सड़कों का निर्माण किया गया, सिंडिकेट बैंक की शाखा विद इन अ ईयर 1970 में गांव में खोल दी गई, उर्वरक कंपनियों ने बहुत मदद की बच्चों,
और बिजली और जल की समस्याओं का भी समाधान हुआ। तो वह आपने देखा पावर ऑफ प्रेस, मुद्रण माध्यम का कितना जबरदस्त प्रभाव पड़ा कि गांव की कायाकल्प ही हो गई। अब हम आगे चलते हैं और आते हैं आपके फेवरेट क्वेश्चन टाइम पर। इस चित्र को बहुत ध्यान से देखिए और दिखाए गए अभियान का नाम बताइए। आई एम वेरी श्योर आप सभी लोग इसका नाम जरूर जानते हैं। सो लुक एट द पिक्चर एंड नेम द कैंपेन शोन इन इट। बताइए ऑप्शन ए है एक भारत श्रेष्ठ भारत या ऑप्शन बी स्वच्छ भारत अभियान। सो हरी अप स्टूडेंट्स राइट इन द चैट बॉक्स। मंजू मैम। यस प्रतिभा मैम आंसर्स बिल्कुल दिख रहे हैं मुझे। बहुत से बच्चों ने ऑप्शन बी लिखना स्टार्ट कर दिया है स्वच्छ भारत अभियान। यस मैं देख पा रही हूँ मंजू मैम, श्रेया शुक्ला, धर्म मेहरा, कुसुम कुमारी सब आंसर कर रहे हैं, नितिन कुमार, सांची सिंह, सलोनी सब ने बी आंसर किया है। वेरी गुड। यस द राइट आंसर इज ऑप्शन बी स्वच्छ भारत अभियान। तो अब बात होगी हमारे फोर्थ मींस ऑफ कम्युनिकेशन की। अभी तक आपने तीन माध्यम पढ़ लिए तो चौथा माध्यम है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज ICT यानी सूचना और संचार प्रौद्योगिकी। अब ये क्या होता है सूचना और संचार प्रौद्योगिकी जो आपकी ऑनलाइन क्लासेस में बहुत हेल्पफुल है। आप देखेंगे ICT कैसे प्रयोग में लाई जा रही है, मोबाइल फोन्स, इंटरनेट, लैपटॉप, डेस्कटॉप, ये सब कंप्यूटर से जो आपकी एजुकेशन हो रही है वो ICT की ही देन है। अब आप नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे कि आखिर इस ICT के मतलब क्या है। जैसे कि आप देख ही रहे हैं ICT एक अम्ब्रेला टर्म है, एक समावेशी शब्द है जिसमें कंप्यूटर का हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, यंत्र सामग्री, प्रक्रिया सामग्री, अंकीय प्रसारण और दूर संचार प्रौद्योगिकियां सम्मिलित हैं। ICT का बहुत बड़ा रोल है, इसने घर बैठे हम सबको आपस में जोड़ दिया है और आपको सब तरह की जानकारी प्रदान करने के लिए इसका उपयोग किया जा रहा है। अब बात करेंगे ICT के बारे में कुछ अन्य जानकारी के लिए। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ICT के क्या लाभ हैं। बेटा आज आप सबके घर में मोबाइल है, इंटरनेट फैसिलिटी है, तो इसी की वजह से कई प्रकार की वित्तीय, सामाजिक तथा राजनीतिक क्षेत्रों में परिवर्तन आ रहा है। और अगर निर्धन व्यक्तियों के जीवन को बेहतर बनाना है तो सूचना संचार प्रौद्योगिकी के उपयोग से भी किया जा सकता है, जिसका सबसे अधिक सीधा तरीका है टेली सेंटरों का निर्माण। अब मैं आपको बताऊंगी टेली सेंटरों के निर्माण से एक केस स्टडी। अब नेक्स्ट केस स्टडी जो हमारे लिए है वो है SARI, सारी, फुल फॉर्म सस्टेनेबल एक्सेस इन रूरल इंडिया, ग्रामीण भारत में टिकाऊ पद्धति। ये परियोजना भारत के तमिलनाडु राज्य में शुरू की गई और इस परियोजना में जैसे कि चित्रों में भी दिख रहा है 80 टेली सेंटर मंडप बनाए गए। देश के प्रदेश की कुछ बच्चे, किशोर और महिलाओं को इन टेली सेंटर मंडपों में कई सेवाएं दी गईं, बेसिक कंप्यूटर शिक्षा, ईमेल, वेब ब्राउजिंग, अनेक ई सरकारी सेवाएं इसमें सम्मिलित हैं और कोर्स खत्म होने पर प्रमाण पत्र यानी सर्टिफिकेट्स भी प्रोवाइड किए गए। इसी तरह से एक और परियोजना की बात करेंगे और वो परियोजना है सेवा। सेवा का फुल फॉर्म सेल्फ एम्प्लॉयड विमेन्स एसोसिएशन, स्वनियोजित महिला संघ। ये एक
गांव की हजारों महिलाओं का एक गैर सरकारी संगठन है। इस संघ का उद्देश्य है महिला श्रमिकों को पूर्ण रोजगार और आत्मनिर्भरता प्रदान करना। इसके लिए उन्हें कई संबंधित क्षेत्रों जैसे आय, भोजन, सामाजिक सुरक्षा, स्वास्थ्य, शिशु देखभाल तथा आश्रय की गतिविधियों में कार्य तथा सहारा देना। अब इसी सेवा योजना ने आईसीटी को भी अपने साथ जोड़ लिया, तो वो कैसे किया अब देखते हैं। जैसे इंफॉर्मेशन एंड कंप्यूटर्स की नॉलेज, इस सेवा ने कुछ ऐसे कार्यक्रम चलाए जिससे महिलाओं की क्षमता कंप्यूटर, रेडियो, टेलीविजन, वीडियो, टेलीफोन्स, फैक्स मशीनों, मोबाइल फोनों और उपग्रह संचार में उपयोग के लिए विकसित हो सके। ग्रामीण क्षेत्रों में CLC यानी कम्युनिटी लर्निंग सेंटर्स, समुदाय शिक्षण केंद्र स्थापित किए गए और सदस्यों की क्षमता बढ़ाने के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का प्रशिक्षण पर बल दिया गया। इसमें विद्युत, यांत्रिक तथा सूचना प्रौद्योगिकी इंजीनियरिंग जैसे क्षेत्र सम्मिलित हैं। तो देखा आपने कि ICT सेवा सारी जैसी परियोजना में बहुत लाभकारी सिद्ध हुआ। अब हम बात करेंगे, अगर कोई भी व्यक्ति, आप में से कोई बच्चा इसी क्षेत्र में जीविका बनाना चाहता है तो आपको कौन सी नॉलेज और स्किल्स जरूरी आने चाहिए। इस क्षेत्र में जीविका के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल कौन से हैं? सबसे पहले संज्ञानात्मक कौशल, किसी भी समस्या को समझ पाने के लिए कॉग्निटिव स्किल्स होना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट इज क्रिएटिव स्किल्स, सृजनात्मक कौशल, अगर आप किसी भी समस्या को एक रचनात्मक तरीके से प्रस्तुत करेंगे तो देखने वालों का ध्यान बहुत आकर्षित होगा, उन पर बहुत अच्छा प्रभाव भी पड़ेगा। इसके अलावा और कौन से कौशल जरूरी हैं? तो नंबर 3 पर हम बात करते हैं, हमारा अगला कौशल वो है टेक्निकल स्किल्स, तकनीकी कौशल। अगर आपको डेवलपमेंट फिल्म मेकर बनना है, विकास संबंधी फिल्म बनानी है, तो आपके अंदर बहुत से तकनीकी कौशल भी होने चाहिए। हर वस्तु को चलाने का आपके अंदर स्किल होनी चाहिए। कई तरह के कैमरे की तकनीक, वीडियो उत्पादन के बारे में जानना आवश्यक है। कई ऐसे लॉज एंड रेगुलेशंस हैं जो आपको पता होने चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि कंप्यूटर्स उचित यंत्रोत्तर सामग्री का उपयोग करके मूलभूत रेडियो प्रस्तुति कौशलों तथा प्रभावशाली ढंग से अभिव्यक्त करने के लिए सृजनात्मक संक्षिप्त लेख लिखना आपको आना चाहिए। तो तकनीकी कौशल के बाद नेक्स्ट स्किल है जो आप लोगों को इस फील्ड में बहुत जरूरी है, वो है प्रेजेंटेशन स्किल्स, प्रस्तुति कौशल। कोई भी काम किया, बहुत अच्छे से उसको प्रेजेंट भी तो करना जरूरी है। तो विकास संचार और पत्रकारिता के क्षेत्र में पत्रकारिता और प्रस्तुति कौशल का मिश्रण बहुत आवश्यक है। सामयिक विषयों तथा स्थानीय परिस्थितियों में रुचि, रेडियो में प्रत्यक्ष सीखने का अनुभव, संचारित करने की क्षमता और संगीत का ज्ञान भी लाभकारी है। एज अ रिपोर्टर, क्वेश्चनिंग एबिलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट। आपको बहुत सारे इंटरव्यूज लेने होंगे, बहुत लोगों से जानकारी प्राप्त करनी होगी, तो प्रश्न करने की क्षमता तो आनी ही चाहिए। और ना जाने इंटरव्यू के लिए कहाँ कहाँ जाना पड़े, कभी रेतीले इलाके में, कभी बर्फीले एरिया में, तो कभी गांव में, तो कहीं भी जाएं, ट्रैवलिंग का शौक आवश्यक है और लाभकारी है। नेक्स्ट कौशल की बात करते हैं, और वो कौशल कौन सा, एबिलिटी टू वर्क विद डाइवर्स ग्रुप्स, विभिन्न प्रकार के समूहों के साथ कार्य करने की क्षमता। एज अ रिपोर्टर आपको कई तरह की न्यूज लानी पड़ेगी और अट्रैक्टिव न्यूज प्रेजेंट भी करनी पड़ेगी, तो कई प्रकार के समूहों के साथ आपको कार्य करना होगा।
आपको केंद्रस्थ होना चाहिए, जिससे वे उनके जीवन को प्रभावित करने वाली समस्याओं के बारे में आप उनके विचार समझ सके, हल ढूंढ सके जो कारगर हो। सामाजिक कार्य के सिद्धांतों को जाने, इस संबंध के मार्गदर्शक सिद्धांत क्या है, व्यक्तियों की सहायता इस तरह कीजिए कि वे स्वयं की सहायता कर सकें। हेल्पिंग पीपल हेल्प देमसेल्व्स, आपके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी जरूर होनी चाहिए। आपको एक अच्छा श्रोता भी होना चाहिए और संवेदनशीलता से लिखना भी आना चाहिए, तभी आप बहुत अच्छी रिपोर्ट प्रेजेंट कर पाएंगे। और अब आगे नेक्स्ट स्किल बहुत बहुत इम्पोर्टेंट, और वो है लैंग्वेज पर कमांड, कंप्यूटर स्किल्स। किसी भी एक भाषा पर आपका अधिकार होना चाहिए, जिसमें बोलना, लिखना, पढ़ना और तकनीकी रिपोर्ट प्रलेख लिखने की क्षमता सम्मिलित है। बेसिक कंप्यूटर स्किल बहुत जरूरी है। अपनी रिपोर्ट को अट्रैक्टिवली प्रेजेंट करने के लिए पीपीटीज बनाना, स्लाइड शोज बनाना और भी बहुत से तरीके, कंप्यूटर की मूलभूत कौशलों का ज्ञान होना आपकी सफलता के लिए वांछनीय है। तो अब चलते हैं प्रतिभा मैम के पास और वो बताएंगी आपको स्कोप एंड करियर अवेयरनेस। तो बच्चों, आपने कौशल तो सीख लिए, अब हम जानते हैं इस क्षेत्र में विकास संचार और पत्रकारिता के क्षेत्र में क्या जीविका के अवसर उपलब्ध हैं। विकास संचार और पत्रकारिता के क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के मीडिया और संचार की तकनीकों का प्रयोग हम सूचना प्रसार तथा शिक्षा, सामाजिक विपणन यानी सोशल मार्केटिंग, संचार माध्यम अनुशंसा यानी मीडिया एडवोकेसी, सामाजिक परिवर्तन के लिए संचार तथा सहभागिता विकास के लिए भी कर सकते हैं। और हम इसके अलावा आगे नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। विकास संचार विशेषज्ञ जो डेवलपमेंट कम्युनिकेशन स्पेशलिस्ट है, वो मीडिया हाउसेस में काम कर सकते हैं, जनसंचार संगठनों में या फिर सरकारी और गैर सरकारी संस्थाओं में भी काम कर सकते हैं। जो रेडियो और टेलीविजन पर काम करते हैं वो ब्रॉडकास्ट जर्नलिस्ट कहलाते हैं। ब्रॉडकास्ट जर्नलिज्म में बहुत सारे स्कोप और करियर एवेन्यूज अवेलेबल हैं। और कुछ और ऑप्शंस के बारे में आगे चलते हैं। ये है कि डेवलपमेंट जर्नलिस्ट मुद्रण माध्यम में यानी कि प्रिंट मीडियम में, टीवी, रेडियो, कम्युनिटी मीडिया जिसे सामुदायिक जनसंचार माध्यम कहते हैं, या फिर परंपरागत संचार माध्यमों में काम कर सकते हैं। ये लोग एक स्वतंत्र पत्रकार के रूप में भी काम कर सकते हैं या ट्रेनिंग भी दे सकते हैं। ये रेडियो जॉकी भी हो सकते हैं और टीवी या रेडियो पर एंकरिंग का भी काम कर सकते हैं। तो बच्चों, इसके अलावा यदि आपका रिसर्च में इंटरेस्ट है, अनुसंधान छात्र जो है वो अनुसंधान संस्थाओं में विभिन्न विषयों पर रिसर्च कर सकते हैं, जैसे जेंडर तथा विकास के मुद्दे, पर्यावरण, उपभोग व्यवहार, कंजम्पशन बिहेवियर जिसे कहेंगे, स्वास्थ्य, कृषि और आजीविका के मुद्दों का अध्ययन व अनुसंधान किया जा सकता है। तो इतने सारे कार्य क्षेत्र और जीविका के अवसर आपने देखे जो हम विकास संचार और पत्रकारिता में कर सकते हैं। अब स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारा ये लेसन कंक्लूड करते हैं। आज आपका थ्योरी सिलेबस खत्म होता है 2021 का, और यहाँ पर आपके समक्ष क्विज नंबर 16 का लिंक अवेलेबल है जो बहुत ही जल्दी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। इसके साथ आपको वर्कशीट नंबर 6 भी दी जा रही है बच्चों, जो यूनिट 6 पर बेस्ड है, उसका लिंक भी अवेलेबल है। इसको अपनी नोटबुक में कीजिए और अपने टीचर के साथ डिस्कस कीजिए। सो विद दिस I thank you all, और हम अब next class में आपके साथ projects and practicals को discuss करेंगे। So till then, good luck,
May success be with you in every walk of life. May you always be at the right place and at the right time. So good luck to all and thanks to all. Thank you.